देश के मौसम में बड़े बदलाव की संभावना है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में विकसित हो रहे चक्रवाती तूफान का असर कई राज्यों में दिखने वाला है। भारतीय मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी करते हुए बताया है कि इस चक्रवात के प्रभाव से पूर्वोत्तर भारत समेत देश के 13 राज्यों में भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा कई राज्यों में तेज हवाएं, गरज चमक और बर्फबारी का सिलसिला अगले कुछ दिनों तक जारी रह सकता है। मौसम विभाग ने यह भी बताया है कि बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती सर्कुलेशन का प्रभाव नागालैंड और आसपास के क्षेत्रों में लगभग 1.5 किलोमीटर की ऊंचाई तक देखा जा रहा है। इसके चलते 19 फरवरी को असम और मेघालय में तेज बारिश होने की संभावना है।